दोस्तों ये लड़की एक व्हाइट टी शर्ट को लेती है, जिसके बाद उस टी शर्ट पर प्लास्टिक की लकड़ियों को बिछा देती है। उसके बाद उस पर व्हाइट कलर स्प्रे को मार देती है, फिर उसके बाद ऑरेंज कलर स्प्रे को मार देती है। अब ये लड़की इस व्हाइट टी शर्ट पर अलग अलग प्रकार के कलर स्प्रे को मार देती है, लेकिन लास्ट में टी शर्ट का लुक एकदम से चेंज हो जाता है। लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग वीडियो में कसम देने वाले बंदों को तो लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो कर देते हो, लेकिन मैं आज कोई कसम नहीं दूंगा। तो आज देखते हैं कितने बंदे लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करेंगे। कमेंट में बताना कि 9 into 7 कितना होता है। लास्ट में इतनी मस्त टी शर्ट बना दी जिसे देखकर सभी लोग शॉक हो गए।